Tech PK। हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रत्युष कुमार एक बार फिर से हाजिर हूँ यूट्यूब पे इस नई वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करूंगा जियो का सेट टॉप बॉक्स। जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही देख रहे हैं, जियो ने लॉन्च कर दिया है डीटीएच सर्विस। आपको विश्वास नहीं हो रहा है? आप देख सकते हैं, पीछे मैं डेट दिखाता हूँ आपको। ये फरवरी 2017 में मैन्युफैक्चर हुआ है रिलायंस जियो का सेट टॉप बॉक्स। और फ्रेंड्स, ये मई के आसपास लॉन्च होने वाला है सेट टॉप बॉक्स। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर के कंपोनेंट्स क्या क्या हैं इसमें। आप ऊपर पढ़ भी सकते हैं यहाँ, नॉट फॉर रिटेल सेल, यानी कि ये जो अभी सेट टॉप बॉक्स आप देख रहे हैं ये केवल प्रेस रिलीज है मीडिया के लिए और हम जैसे यूट्यूबर्स के लिए जो रिव्यू करते हैं। तो देखते हैं अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स हैं। सबसे ऊपर है एक सेट टॉप बॉक्स, ब्लैक कलर का है, छोटा सा सेट टॉप बॉक्स है, करीब 5.5 इंच का है या 6 इंच का है। काफ़ी अच्छा है। मैं ये हटाता हूँ प्लास्टिक ऊपर से ताकि आप देख सकें क्लियरली। देखिए जियो का लोगो लगा हुआ है यहाँ पे, और ये देख सकते हैं आप पावर बटन है, और ये सिग्नल रिसीवर और स्टेटस इंडिकेटर है। ये जो यूएसबी पोर्ट आगे भी दिया है और पीछे में भी आप देख सकते हैं यूएसबी पोर्ट है राइट साइड में। और आप वहाँ पर पढ़ सकते हैं लेफ्ट साइड में ऊपर मेड इन इंडोनेशिया लिखा हुआ है। केबल के लिए पोर्ट है। जो जितने पोर्ट हैं सारे नॉर्मली ये सारे सेट टॉप बॉक्सेस में ये पोर्ट्स होते हैं, HDMI पोर्ट, RJ45 पोर्ट। और खास बात यह है कि 2 यूएसबी पोर्ट दिए हुए हैं। ऊपर का भी डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, इसका अच्छा टेक्सचर दिया है इन लोगों ने। अब देखते हैं बॉक्स में और क्या क्या है। ये मैनुअल है, इसमें इन द बॉक्स एक्सेसरीज के बारे में लिखा हुआ है, क्या क्या है, कैसे यूज़ करना है उन्हें। और हाइब्रिड सेट टॉप बॉक्स यूज़र गाइड लिखा हुआ है ऊपर में, और अंदर सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस कुछ लिखे हुए हैं। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे ये HDMI केबल है, एक HDMI केबल दिया हुआ है। ये जो है ये पावर एडाप्टर है जो कि आपके सेट टॉप बॉक्स को पावर प्रोवाइड करेगा। और उसके बाद अंदर ऑडियो और वीडियो के लिए जो केबल लगाते हैं हम टीवी से सेट टॉप बॉक्स तक, वो केबल है ये। और ये रहा हमारा रिमोट। जियो ने इसे बनाया, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन इसका दिया है, सिंपल और सादा लुक दिया है पीछे से और आगे से। तो हम आ गए हैं अपने टीवी पर। अब हमारा जियो का सेट टॉप बॉक्स लॉन्च हो रहा है, लोडिंग हो रहा है, और अब देखते हैं इसकी स्टैंडर्ड डेफिनेशन पिक्चर क्वालिटी, और इसके बाद देखेंगे HD क्वालिटी। तो सबसे पहला चैनल हम लगाते हैं स्टैंडर्ड डेफिनेशन में। तो हो सकता है आपको कैमरा के चलते जो पिक्चर क्वालिटी है वो सही ना दिखे, पर मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा पिक्चर क्वालिटी है। अभी स्टार्टिंग फेज़ में है जियो का ये DTH, लेकिन काफ़ी अच्छी इसकी पिक्चर क्वालिटी दिख रही है स्टैंडर्ड डेफिनेशन। अब कलर्स HD चैनल लगाता हूँ मैं, और इसका HD रिव्यू देखता हूँ। HD भी लगभग टाटा स्काई के टक्कर की है। और फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल ये कह सकता हूँ शर्त लगा के कि जियो जो है अपने ग्राहकों को खुश देखना चाहता है, और 90 दिन के लिए फ्री मुझे लगता है कि DTH सर्विस वो ला दे। तो फ्रेंड्स, आप भी लाइन में लगे रहिए जियो की DTH सर्विस पाने के लिए फ्री में। अब देखते हैं इसकी सेटिंग्स। इसमें रेडियो दिया हुआ है, इनबिल्ट रेडियो है ये VOD है, कैचअप टीवी है इसमें। और इसका एक और फीचर है कि आप पेन ड्राइव से कोई भी मूवी हो या फोटोज़ हो वो प्लग एंड प्ले डायरेक्ट सेट टॉप बॉक्स में डायरेक्ट प्लग करके प्ले कर सकते हैं। उसके लिए टीवी खोलने उतारने के लिए का ज़रूरत भी नहीं पड़ता। मैं दिखाता हूँ आपको, आगे में भी एक पेन ड्राइव पोर्ट दिया हुआ है, सेट टॉप बॉक्स के पीछे भी दिया हुआ है। ये देखिए यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है, और ग्रीन कलर का सिग्नल भी इंडिकेटर दिखा रहा है कि सेट टॉप बॉक्स पावर ऑन मोड में है। और फ्रेंड्स, इसमें एक और फीचर दिया हुआ है, जैसे आप अपना फेवरेट चैनल ऐड कर सकते हैं। जो चैनल आपको पसंद है वो फेवरेट चैनल आप ऐड कर सकते हैं। 2, 4, 10, 15, 20 जितने चैनल आपके फेवरेट है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि ये वीडियो काफ़ी आपको पसंद आया होगा। आप वेट करेंगे जियो की सर्विसेज के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you friends, thank you for watching. Please like, subscribe and share. Thank you for watching.